अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग ट्रिग्नोमेट्री और मेंसुरेशन के पास्ट रिपोर्ट डिस्कस करेंगे। पहले ट्रिग्नोमेट्री के डिस्कस करते हैं कुछ क्वेश्चंस, एंड देन वी विल डिस्कस द सम क्वेश्चन ऑफ मेंसुरेशन एज वेल। द फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री इज अ लाइट एल इज फिक्स्ड ऑन अ बिल्डिंग 8 मीटर अबव द बेस। दे आर आस्किंग टू कैलकुलेट The angle of elevation L from P. Angle of elevation L from P means observer जो है वो P पे मौजूद है। Angle of elevation उस angle को कहते हैं जिसमें observer नीचे हो और ऊपर की चीज को observe कर रहा हो। That is called angle of elevation. L from P मतलब P से L तक का जो angle बन रहा है, that angle is called angle of elevation. अच्छा जी, अब ये राइट एंगल ट्राइंगल आपके पास बना हुआ है। जिसमें बिल्डिंग की हाइट जो है आपके पास 8 मीटर है और बेस जो है वो 12 मीटर है। आपको ये एंगल फाइंड आउट करने का कह रहा है, ठीक है। सो व्हेन राइट एंगल ट्राइंगल इज देयर, तो आपको फौरन से ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज रिमेंबर करना चाहिए। व्हाट आर द ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज बेटा आपके पास इस राइट एंगल ट्राइंगल में? कौन? यस सर, साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा। साइन थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर ओवर राइट हाइपोटेन्यूज। व्हाट इज कॉस थीटा? कॉस थीटा इज इक्वल टू बेस ओवर हाइपोटेन्यूज। हाइपोटेन्यूज and tangent theta is equals to perpendicular over base. Okay, so right now कौन सी दो चीजें आपके पास given है question में? The side which is opposite to given angle is called perpendicular. Perpendicular and the side which is adjacent to angle is called base. Base. So perpendicular base is given to you. तो perpendicular और base में कौन सा formula apply होगा? Tangent. Tan theta. Very good. Tangent theta is equals to perpendicular over base. So perpendicular has been given to you, base has been given to you. They are asking to find the angle theta. Theta find out करने का कह रहे हैं। तो tangent right hand side पे जाके tangent inverse हो जाएगा। The value of perpendicular is 8 and the value of base is 12. Calculator use करो और इसका answer निकाल के मुझे बताएं। What is the value of tangent inverse 8 over 12? Tangent inverse 8 over 12. Answer bataye jaldi se. 33.69, which is equals to 33.7 in one decimal place or in three significant figure. Okay, any confusion beta? No sir. अच्छा जी, देन द नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, एनी कंफ्यूजन? नो सर। नो सर। सब लोग कैलकुलेटर निकाल के रखिएगा ताकि क्वेश्चन में कोई इशू ना आए। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज यू नीड टू फाइंड द लेंथ क्यू एल। यू नीड टू फाइंड द लेंथ क्यू एल। व्हाट इज क्यू एल इन दिस राइट एंगल ट्राइंगल? हाइपोटेन्यूज। Hypotenuse. ठीक है, why it is hypotenuse? Sir, because it is opposite of the right angle of the triangle. Because it's opposite side of a right angle. The side which is opposite to right angle, which is opposite to 90 degree, is called hypotenuse. Or hypotenuse find out करना है और ये right angle triangle है, तो right angle triangle में हम क्या करते हैं? Yes. Again, if a right angle triangle is there, you need to apply the trigonometric ratios. The trigonometric ratios, as we have discussed, sine theta is equal to perpendicular into hypotenuse. Cos theta is equal to base upon hypotenuse. Tangent theta is equal to perpendicular over base. Base. Now, in this question, what is given to you and what is required in the question? Sir, perpendicular is given. Perpendicular is given. Why 8 is perpendicular? Sir, because it is opposite of the angle. Because it is opposite to the angle. So perpendicular has been given to you and they are asking to find hypotenuse.
सो आपने चेक करना है कि परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस किस फॉर्मूले में आते हैं, साइन थीटा, साइन थीटा में. नाउ यू नीड टू अप्लाई द फॉर्मूला फॉर साइन थीटा. साइन थीटा इज 70 डिग्री, परपेंडिकुलर इज 8, एंड दे आर आस्किंग टू फाइंड हाइपोटेनियस व्हिच इज QL. नाउ जो फाइंड आउट करना है उसको सब्जेक्ट बनाते हैं. QL is equal to 8 over sine 70. Now put it in the formula and get the answer. What is the value of QL? What is the value of QL? Eight upon sine 70. कैलकुलेटर सबके पास होना चाहिए. 8.513, which is in three significant figure 8.51. बाकी सब लोग भी चेक करें आंसर. 8.51. एनी कंफ्यूजन मेरे प्यारे बच्चों? एनी कंफ्यूजन सर प्यारे बच्चों? देन अच्छा जी, पहले ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन करेंगे. ये राइट एंगल ट्राइंगल की एक एग्जांपल थी. लेक्चर रिकॉर्ड भी हो रहा है लेकिन आप लोगों ने क्लास छोड़नी नहीं है, ठीक है? पूरी क्लास अटेंड करें ताकि जो है प्रॉपर तरीके से समझ में आए. नाउ रीड दिस क्वेश्चन केयरफुली, रीड दिस क्वेश्चन केयरफुली फर्स्ट. D to C speed. What is the speed of D to C? What is the speed from D to C? 12.2 kilometer per hour. Okay, then. And Kareem run from B. What is the speed from B to C? 11.5 kilometer per hour. ठीक है. So Nabila ने D से start किया और करीम ने बी से स्टार्ट किया. एम आई राइट? यस सर. और दोनों को पहुंचना कहाँ है? दोनों को पहुंचना कहाँ है? सी पॉइंट पर. इज इट लाइक दैट? इज इट लाइक दैट मेरे प्यारे बच्चों? यस सर. अच्छा जी. सो एग्जामिनर इज आस्किंग यू टू वर्क आउट हाउ मच टाइम करीम वेट एट सी बिफोर नबीला अराइव. ठीक है, करीम कितना टाइम वेट करना पड़ेगा करीम को नबीला के लिए? ठीक है. अच्छा जी, तो हम टाइम निकाल लेते हैं. व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ फाइंडिंग आउट टाइम? अब ये ट्रिग्नोमेट्री से तो लिंक नहीं करता लेकिन कर लेते हैं क्वेश्चन, कोई इशू नहीं है. ये आप पढ़ चुके हैं. व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ फाइंडिंग आउट टाइम? डिस्टेंस अपॉन स्पीड. डिस्टेंस अपॉन स्पीड. सर, डिस्टेंस को किलोमीटर में कन्वर्ट नहीं करेंगे? चेक कर रहे हैं, पहले यूनिट भी चेक करेंगे. डिस्टेंस, स्पीड और टाइम, इनका यूनिट क्या होना चाहिए? अगर डिस्टेंस किलोमीटर में है, स्पीड किलोमीटर पर आवर में है, तो टाइम आवर्स में आएगा. ठीक है, अब हमारे पास स्पीड तो किलोमीटर पर आवर में है पर जो डिस्टेंस है वो मीटर में है, तो आप क्या करेंगे? डिस्टेंस को किलोमीटर में कन्वर्ट कर देंगे. 425 को किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा? 0.425 किलोमीटर. एनी कंफ्यूजन? When you convert it from meter to kilometer, तो उसको divided by 1000 करते हैं, because in 1 kilometer there is 1000 meter. अगर आप meter से kilometer में जाएंगे,
मीन्स छोटी वैल्यू से बड़ी वैल्यू की तरफ जाएंगे तो यू हैव टू डिवाइड इट बाय 1000. तो 425 किलोमीटर मींस 0.425 किलोमीटर. 750 मीटर मींस हाउ मेनी किलोमीटर? 0.75. ठीक है, अब पहले करीम का मालूम करते हैं. टाइम बाय करीम टी के, टाइम बाय करीम फ्रॉम बी टू सी, डिस्टेंस कितना है और स्पीड कितनी है करीम की? 11.5. डिस्टेंस किलोमीटर में था, स्पीड किलोमीटर पर आवर में थी, तो टाइम आवर्स में आएगा. तो कितना टाइम लगा निकाल के दिखाएं आंसर, डिवाइड करें. अब आवर्स को करेक्ट टू द नियरेस्ट सेकंड देना है आपने आंसर. गिव योर आंसर इन मिनट्स एंड सेकंड, इन मिनट्स एंड सेकंड. तो इसको मिनट्स में कन्वर्ट करें. टाइम बाय करीम इन मिनट्स मल्टीप्लाई बाय 60. मिनट्स. अच्छा जी, अब इसको चलो वो लास्ट में कर देंगे कन्वर्ट, डिफरेंस निकाल के. अच्छा जी, अब सिमिलरली आपने टाइम निकालना है नबीला का. टाइम बाय नबीला फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन स्पीड. नबीला ने डी से स्टार्ट किया था और उसका डिस्टेंस कितना है और स्पीड कितनी है, निकाले आंसर. डिस्टेंस और स्पीड फाइंड आउट करें जल्दी से. डिस्टेंस कितना है नबीला का डी टू सी? और स्पीड 0.0614 और आगे 75 भी है. 8 आवर्स. इसको मिनट में कन्वर्ट करें. 0.06148 इनटू 60. 3.688. 3.688. 688 मिनट्स. ठीक है, सो हाउ वर्क आउट हाउ मच टाइम करीम वेट्स एट सी. अब करीम को 2.217 मिनट लग रहे हैं, करीम जल्दी पहुंच रहा है, और नबीला को जो है वो 3.688 मिनट लग रहे हैं सी तक पहुंचने में. तो इसका डिफरेंस निकालें कितना आएगा. 1.518. 3.688 माइनस 2.217 कितना आंसर आया? 1.518 मिनट्स. अब आपको आंसर देना है मिनट्स एंड सेकंड में. यू नीड टू गिव योर आंसर इन मिनट्स एंड सेकंड. सर 1.47 में नहीं है आंसर. आप माइनस करके दोबारा चेक कर लें. 1.417 आ रहा है. 1.417 आ रहा है. 471. यस सर. तो चेक कर लीजिएगा आप लोग, कॉन्सेप्ट समझे बस. 1 मिनट तो कंप्लीट है. अब ये जो 0.471 है, ये जो 0.471 है, इसको आप सेकंड्स में कन्वर्ट करें. 0.471 मल्टीप्लाई बाय 60 सेकंड्स. 0.471 मल्टीप्लाई बाय 60 करें. 28.26 कितना आया? 18.26. 18 28 सेकंड्स. तो 1 मिनट 28 सेकंड्स. ठीक है, तो दिस इज द आंसर. अब आप लोग अपना आंसर चेक कीजिए. कॉन्सेप्ट यही है, अगर आप लोगों ने कैलकुलेशन मुझे थोड़ी बहुत 19-20 बताई होगी तो आंसर में फर्क आ सकता है, अदरवाइज कैलकुलेशन. सही है, वही क्वेश्चन है ना जो आपने व्हाट्सएप पे पीडीएफ भेजी है. जी हाँ, मैंने पीडीएफ भेजी है. इसके मार्किंग इसके आंसर चेक कर सकते हैं आप लोग. ठीक है, एनी कन्फ्यूजन मेरे प्यारे बच्चों? ये क्वेश्चन था 4 मार्क्स का. ठीक है, तो इसलिए इसमें वर्किंग ज्यादा थी कंपैरेटिवली. ओके, नाउ रीड दिस क्वेश्चन केयरफुली. फिर से पहले इसको रिकॉल कर ले. पहले हमने क्या किया,
करीम का टाइम निकाला गया, करीम को कितना टाइम लगा बी से सी तक जाने में, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग आउट द टाइम, हमने सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन ऑफ टाइम का फॉर्मूला पढ़ा था, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, स्पीड हमने करीम का टाइम निकाला पहले, उसके बाद फिर हमने नबीला का टाइम निकाला कि नबीला को कितना टाइम लग रहा है, एग्जामिनर पूछ रहा है कि करीम ने कितनी देर वेट किया नबीला का, तो इनके जो दोनों का टाइम आया उसका डिफरेंस निकाला, उसको फिर मिनट्स और सेकंड में कन्वर्ट कर दिया। कोई कंफ्यूजन कॉन्सेप्ट में? नो सर। ठीक है, नाउ बी इज ड्यू ईस्ट ऑफ ए एंड डी इज ड्यू साउथ ऑफ ए, बी इज ऑन अ बेयरिंग ऑफ 0.35 फ्रॉम डी, कैलकुलेट ए डी। Read this question carefully. B is due east of A. B is due east of A. Okay, and D is due south of A. ठीक है, तो east और south के दरमियान में 90 degree बनता है, वो examiner ने यहाँ mention किया हुआ है। East west line horizontal होती है, north south line vertical होती है, when they intersect, they make a right angle. ठीक है, ये बात clear है, हमने discuss कर चुके हैं काफी बार। अच्छा जी, B is on a bearing of 35 from D. B is on a bearing of 35 from D. From D, B जो है 35 के bearing पे है. Means from D, जो B का bearing बन रहा है from D, that is 0.35. बात समझ में आई? The bearing of B from D, मतलब D के north से, क्योंकि D A के south पे है, तो A D के कहाँ पे होगा? अगर D A के south पे है, तो A D के north पे होगा? बोलो कैसे? एग्जामिनर कह रहा है डी जो है वो ए के साउथ पर है, डी इज ड्यू साउथ ऑफ ए, कैसे डी इज ड्यू साउथ ऑफ ए। ओके, अगर डी ए के साउथ पे है तो ए जो है वो डी के नॉर्थ पे होगा। जी सर। ठीक है, तो उसका बैरिंग दिया हुआ है, बैरिंग ऑफ बी इज ऑन अ बैरिंग ऑफ 35 फ्रॉम डी, मतलब डी के नॉर्थ से जो बैरिंग बन रहा है, बैरिंग हमेशा नॉर्थ से मेजर होता है, मतलब बैरिंग ऑफ बी फ्रॉम डी इज 35, तो ये बैरिंग क्वेश्चन में गिवन है। एनी कंफ्यूजन? नो सर। नो सर। बी फ्रॉम डी इज 35, अब एग्जामिनर मालूम क्या कर रहा है, कैलकुलेट ए डी, दे आर आस्किंग टू कैलकुलेट ए डी, इट्स अ राइट एंगल ट्राइंगल, राइट एंगल ट्राइंगल में क्या होता है आप बताएं? Trigonometric ratios. Trigonometric ratios. Given क्या क्या है आपके पास? Angle के सामने वाले को क्या कहते हैं? Opposite. Opposite या perpendicular. Given है? और opposite के adjacent मतलब base मालूम करना है. Adjacent और base. Perpendicular और base किसमें किस formula में आते हैं? Tangent. Perpendicular base. Very good. Perpendicular given है 285 और base मालूम करना है. तो tangent theta is equal to perpendicular upon base. Given angle is 35. Answer बताएं क्या आएगा? 763.469. Base is equal to 285 divided by tangent 35. क्या आंसर आया बेटा? 407.022. Which is equal to 407 and 3 significant figure. Sir, divide क्यों किया है? Cross multiply किया ना? Perpendicular given है, base find out करना है, तो cross multiply किया, base आ गया आपके पास। ठीक है सर। ठीक है, any confusion बेटा? सर एक question है कि इसमें height included नहीं है सर? Height demand नहीं किया, height ना question में given ना demand कर रहे हैं। ठीक है सर। ठीक है, अगर height demand करते या given है तो उसको use करते हैं। Calculate the bearing of C from D now. C from D. C from D मतलब D के north से C from D. C from D मतलब D के north से C तक का angle, this angle. ये पूरा angle आपको examiner demand कर रहा है. C from D मतलब D के north से C तक का angle. अब इसमें आपको एक angle तो पता है 35. अब आपको ये angle निकालना है. आपका जो answer होगा वो क्या होगा? 35 plus theta. आपका जो आंसर होगा वो क्या होगा? 35 प्लस थीटा. ठीक है, अब थीटा मालूम करना है आप लोगों ने. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सी फ्रॉम डी मतलब व्हाट द मीनिंग ऑफ सी फ्रॉम डी, बैरिंग सी फ्रॉम डी, डी के नॉर्थ से सी तक, बैरिंग
सी फ्रॉम डी, इसका मतलब है फ्रॉम द नॉर्थ ऑफ डी इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन टिल लाइन सी. एम आई राइट? बेरिंग सी फ्रॉम डी मतलब डी के नॉर्थ से, डी के नॉर्थ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लाइन सी तक. तो डी पे नॉर्थ है, ये नॉर्थ बना हुआ है, ये जो मैंने ग्रीन हाईलाइट एंगल बनाया है, ये जो एंगल बनाया है डी के नॉर्थ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लाइन सी तक, ये लाइन सी ये रही. ओके, अब इसके दरमियान का एक एंगल हमें पता है और एक एंगल हमारा मिसिंग है. अच्छा जी, अब इसके मार्क्स देखते हैं. मार्क्स इसके होंगे 3 से 4 या 4 से 5 मार्क्स होंगे. ठीक है, लेट्स चेक द मार्क. 5 मार्क्स. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? मार्क्स कितने हैं? 5. अब वर्किंग भी इसी हिसाब से करनी है, मींस आपने मार्क्स जरूर चेक करने हैं कितने मार्क्स का क्वेश्चन है. अब द गिवन एंगल, जहां पे थीटा एंगल हमें मालूम करना है, ये थीटा एंगल. अब ये एंगल जो है वो किसी एक ट्राइंगल का है, विच इज नॉट अ राइट एंगल ट्राइंगल. ठीक है, तो हमें जब राइट एंगल ट्राइंगल ना हो और किसी और ट्राइंगल का एंगल मालूम करना, कोसाइन रूल. अब कोसाइन रूल के लिए हमारे पास ये एक साइड मिसिंग है. ठीक है, हमें पहले सबसे पहले मालूम करना है बीडी. क्या मालूम करना है सर? पाइथागोरस से आ जाएगी. वेरी गुड, पाइथागोरस से भी आ जाएगी, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो से भी आ जाएगी. बीडी फाइंड आउट करने के बाद फिर कोसाइन रूल से आपने एंगल मालूम करना है. कोसाइन रूल क्या है मैं आपको बता रहा हूँ, फिर आप लोग सब लोग मुझे मालूम करके बताएंगे. कॉस थीटा इज इक्वल टू बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर अपॉन 2bc. ये मैंने आपको ड्राइव करवाया था कोसाइन रूल से एंगल कैसे मालूम करते हैं, तो ये आपने फॉर्मूला अप्लाई करना है. पहले बीडी मालूम करें सब लोग, शाबाश. फर्स्ट फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ बीडी बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम. ज़ूम आउट कीजिएगा प्लीज, नजर नहीं है. फाइंड आउट बीडी by applying Pythagoras theorem or by applying trigonometric ratios, you need to find out the value of BD first. After finding out the value of BD, फिर आपके पास तीनों साइड पता होंगे ट्राइंगल के, आप कोसाइन रूल अप्लाई करके एंगल फाइंड आउट करेंगे. हरी अप, मुझे सेंड करें वर्किंग अपनी व्हाट्सएप पे. अरे बेटा जल्दी जल्दी मुझे व्हाट्सएप पे सेंड करें क्वेश्चन. सर आंसर मिल गया है बीडी का. बीडी का आंसर क्या आया आपका? सर मैंने पाइथागोरस थ्योरम यूज करके आंसर आया, मैं 496.86. साइन थीटा से है 496.88, जिसको मैं 3 सिग्निफिकेंट फिगर में कन्वर्ट करूंगा तो ये हो जाएगा 497. ठीक है, दोनों कंडीशन में 3 सिग्निफिकेंट फिगर में ये आंसर आएगा. ठीक है, 497. लेकिन अभी इसको 3 सिग्निफिकेंट फिगर में आप भले ना कन्वर्ट करें, अभी आप उसको 496.8 चलाएं, जो फाइनल आंसर आएगा उसको आप 3 सिग्निफिकेंट फिगर में कन्वर्ट कीजिएगा. अब आपको तीनों साइड पता है, 496.8, 425 और 750. Now, cosine rule apply करें. Angle की opposite side को A कहते हैं. ठीक है? Angle के जो adjacent sides है, these are called B and C. Now, by using cosine rule में दोबारा mention कर देता हूँ यहाँ पे. Cos theta is equal to B square plus C square minus A square upon 2BC. Now by using cosine rule, find out the value of theta.
फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एंगल। बेटा माइक ऑफ करें सब लोग। By using cosine rule, आपके पास तीनों साइड्स गिवन हैं 496.8, 750, 425. Now by using cosine rule, you need to find out the value of angle theta. Angle के सामने वाले को A कहते हैं, the value of A is 425. Angle के जो adjacent हैं वो B और C हैं, the value of B is 750 and the value of C is 496.8. सर सी क्या है? सी 496.8 आंसर 32.54 है। आंसर दो तीन बच्चों का 32.5 आ रहा है सर। 32.5 और किस किस का आंसर 32.5 आ रहा है? Yes, sir, 32.5. 32.5. Theta आ गया 32.5. यार अपने ओरिजिनल नाम से आए जो भी आ रहे हैं। ठीक है तो दोनों अब हमारा बैरिंग क्या आएगा 35+ बैरिंग क्या है 35+ 0.67 मेरे प्यारे बच्चों एनी कंफ्यूजन? अच्छा जी नाउ एक क्वेश्चन और ट्रिग्नोमेट्री का डिस्कस करते हैं। ये लो राइट एंगल ट्राइंगल या पहले ये क्वेश्चन कर रहा हूँ। कैलकुलेट द लेंथ ऑफ ए बी इसके मार्क्स देखें 4 मार्क्स इसमें कौन सी कंडीशन अप्लाई हो सकती है? पाइथागोरस लगेगा नहीं इट्स नॉट अ राइट एंगल ट्राइंगल इट्स नॉट अ राइट एंगल ट्राइंगल तीनों साइड गिवन है और एक एंगल गिवन है कोसाइन रूल पर कोसाइन रूल तो कोसाइन रूल क्या है कॉस थीटा is equal to b square plus c square minus a square upon 2bc. अब इसके सामने वाला जो है एंगल के ऑपोजिट को a कहते हैं एंगल के एडजेसेंट को b और c कहते हैं ठीक है और ये आपका एंगल आ गया। नाउ वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो और सिंपलीफाई करो पहले cos एंगल विल रिप्लेस बाय 60 डिग्री व्हाट इज द वैल्यू ऑफ b b की वैल्यू बताएं 11 What's the value of C? A What's the value of A? A plus 4 4 plus 4 Upon 2 The value of B is 11 And the value of C is A ठीक है अब इसको cos 60 की वैल्यू बताएं क्या आएगी cos 60 0.5 ठीक है 11 स्क्वायर a plus 4 होल स्क्वायर मींस a स्क्वायर plus 8a plus 16 अब आप इसको ओपन करके खुद चेक कीजिएगा ठीक है a plus 4 होल स्क्वायर मींस a plus 4 मल्टीप्लाई इटसेल्फ ट्वाइस ठीक है इनको मल्टीप्लाई करें यू विल गेट दिस आंसर अपॉन 11 2 इज 22 a ठीक है अब देखो नीचे लेफ्ट हैंड साइड पे भी सिंगल ड्रम है और राइट हैंड साइड पे भी सिंगल ड्रम है अगर ये एक ही टेबल में आते हैं तो कैंसिल कर सकते हो आप अगर सिंगल ड्रम हो तो अदरवाइज नहीं सर यस सर a स्क्वायर प्लस 8a प्लस 16 ये a स्क्वायर a प्लस b स्क्वायर वो a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर होता है इससे भी आ सकता है और दो बार लिख के मल्टीप्लाई करोगे तो भी आएगा ठीक है दोनों कंडीशन में आ जाएगा ओके ठीक है नाउ
क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, 11a मल्टीप्लाई बाय 121 प्लस ए स्क्वायर, अब ये ब्रैकेट से पहले माइनस का साइन है, द फंक्शन ऑफ माइनस साइन इज टू चेंज द साइन, सबके साइन चेंज कर देगा, माइनस ए स्क्वायर माइनस 8a माइनस 16, ओके, 11a इज इक्वल टू 121 में 16 माइनस करो, प्लस ए स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर कैंसिल, तो क्या बचा हमारे पास, माइनस 8a माइनस 16 हम सब्ट्रैक्ट कर चुके हैं ऑलरेडी, 121 माइनस 16 कर चुके हैं, 105 आया है, ओके, 11 माइनस 8a आफ्टर चेंजिंग इट्स पोजीशन बिकम प्लस 8a इज इक्वल्स 105, 11 प्लस 8 19a इज इक्वल टू 105, 105 को 19 से डिवाइड करना 5.5 exactly 5.526 है तो 5.53 ठीक है, क्या क्या फिर से देखो, हमने देखा कंडीशन तीनों साइड गिवन थे और एक एंगल गिवन था, तो जब भी इस तरह की कोई कंडीशन आएगी तो आपने कोसाइन रूल अप्लाई करना होगा, अगर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस जैसे फॉर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो कह रहा हूँ, अगर एंगल और ऑपोजिट साइड गिवन होगा तो आपने साइन रूल अप्लाई करना होगा, और अगर तीनों साइड और कोई भी एक एंगल गिवन होगा तो आपने कोसाइन रूल अप्लाई करना होगा, तो हमने पहले कोसाइन रूल अप्लाई किया, दिस इज कोसाइन रूल, इफ एंगल इफ एनी वन एंगल इज गिवन एंड ऑल थ्री साइड्स आर गिवन, तो थीटा आपके पास 60 था ठीक है, ए कहते हैं ऑपोजिट साइड ऑफ द थीटा, तो ए की वैल्यू आपके पास थी 1a+4 ठीक है, और बी और सी था आपके पास 11 और ए, हमने वैल्यू सब्स्टिट्यूट की, कॉस 60 बी की जगह 11 स्क्वायर, सी की जगह ए स्क्वायर और ए की जगह ए प्लस 4 होल स्क्वायर, 2bc, बी की जगह 11 और सी की जगह ए, देन 11 स्क्वायर 121 ए स्क्वायर और फिर ये ए प्लस 4 होल स्क्वायर ओपन किया तो ये आंसर आया ए स्क्वायर प्लस 8a प्लस 16, फिर सिंप्लीफाई किया, सिंप्लीफाई करके आपको इसको सिंप्लीफाई करके पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म मिला है और फिर सॉल्व किया तो ए की वैल्यू आई आपके पास 5.53, एनी कंफ्यूजन मेरे प्यारे बच्चों अच्छा जी, अब ये लास्ट क्वेश्चन है अभी का, उसके बाद फिर दोबारा वीडियो लिंक शेयर करूंगा आप लोगों को देखिएगा, इसके मार्क्स देखें 6 मार्क्स सर, लास्ट क्वेश्चन के मार्क्स कितने थे 4, इसके 6 मार्क्स हैं, लुक एट द मार्क्स, 6 मार्क्स, द होल शेप इज क्वाड्रिलेटरल, द होल शेप इज क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी, दिस इज द होल शेप इज क्वाड्रिलेटरल ठीक है, अच्छा जी, इसमें से क्वाड्रिलेटरल के अंदर एक राइट एंगल ट्राइंगल बनाया हुआ है एग्जामिनर ने, और पूरे क्वाड्रिलेटरल का एरिया गिवन है 70, एम आई राइट, अब ये जो राइट एंगल ट्राइंगल बनाया हुआ है उसने, उसका हम लोग पहले एरिया निकालते हैं, एरिया कैसे निकलता है, राइट एंगल ट्राइंगल का 1/2 बेस इनटू, तो 1/2 बेस है आपके पास 10 और हाइट कितनी है आपके पास 8, तो कितना आया एरिया 40, तो राइट एंगल ट्राइंगल का अगर 40 है तो ये दूसरा ट्राइंगल है जिसको मैं ग्रीन से हाईलाइट करने जा रहा हूँ, इसका एरिया कितना होगा 40 माइनस 70 माइनस 40, तो टोटल एरिया 70 था, ये 40 आ गया, तो बाकी कितना बचा 30 यूनिट स्क्वायर ठीक है, अब ये एरिया आ गया, अब आपसे कौन सा एंगल मालूम करने आ गया है, डी ए बी, मतलब ये एंगल और ये एंगल दोनों ठीक है, अब एक एंगल तो आप इजिली फाइंड आउट कर सकते हैं, वो ये वाला एंगल है, मैं दोबारा से हाईलाइट कर रहा हूं, एक एंगल तो आप इजिली फाइंड आउट कर सकते हैं, ये वाला एंगल कर सकते हो बेटा, इस एंगल मालूम करने में कोई मसला, इस एंगल को मैंने नाम दे दिया एक्स, एंगल एक्स आप मालूम कर सकते हो इजिली, यस सर,
ये राइट एंगल ट्राइंगल का एंगल है, और राइट एंगल ट्राइंगल का एंगल मालूम करना बहुत आसान है। गिवन क्या क्या है? परपेंडिकुलर गिवन है और बेस। परपेंडिकुलर बेस किस फॉर्मूले में आते हैं? tan थीटा टेंजेंट, ठीक है। और इस एंगल को मैंने दे दिया वाई का नाम। ओके ओके, अब इस ट्राइंगल का एरिया गिवन है और मालूम करना है एंगल। एरिया का क्या फॉर्मूला है? 1/2 ए बी इंटू साइन थीटा। साइन थीटा, आपको एरिया गिवन है, आपको ए गिवन है, आपको बी गिवन है, आपको थीटा मालूम करना है, मतलब वाई मालूम करना है, ठीक है। एरिया की जगह क्या पुट करूंगा इस वाले ट्राइंगल में जो मैं येलो से हाईलाइट, ग्रीन से हाईलाइट करने जा रहा हूँ? इसमें 30. इसका एरिया कितना है? 30. ए और बी क्या क्या है? 10 और 8 and 9. और थीटा मालूम करना है। ओके, 2 1s are 2 4s are 30 is equals to 4 9s are 36 into sin theta. अब इसका थीटा मालूम कर लें तो आपका डी ए बी जो होगा वो किसके इक्वल होगा? x प्लस वाई, ठीक है। x मालूम करें, y मालूम करें और मुझे इसकी वर्किंग शो करें। मैं 10 मिनट में दोबारा वीडियो लेक्चर शेयर करूंगा, जो मैंने पीडीएफ शेयर किया उसके ट्रिग्नोमेट्री के सारे क्वेश्चन